मैं अभी जमाई लूँ तो हो सकता है कुछ लोगों को भी जमाई आ जाए, लेकिन ऐसा होता क्यों है? ज़्यादा लोग सोचते हैं कि जमाई आना सिर्फ नींद आने की निशानी है, लेकिन असली वजह इससे थोड़ी-सी अलग है। जब आपका दिमाग लंबे समय तक एक ही काम करता है, थक जाता है या उसका फोकस कम होने लगता है, तब शरीर एक जमाई लेकर आपको फिर से अलर्ट करने की कोशिश करता है। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती। अगर आपके सामने भी कोई जमाई ले रहा है तो आपका दिमाग उसे कॉपी करने लगता है। इसे संक्रामक जमाई कहते हैं। वैज्ञानिक मानते हैं कि इसके पीछे हमारे दिमाग का मिरर नर्वस सिस्टम हो सकता है, जो हमें दूसरों के हाव-भाव और भावनाओं को समझने और उनसे जुड़ने में मदद करता है। यानी हर जमाई का मतलब सिर्फ नींद नहीं होती। कभी-कभी ये आपके दिमाग का ऑटोमेटेड रिफ्लेक्शन होता है। अब सच-सच बताना, किसको इस वीडियो को देखकर जमाई आई?